सो हेलो फ्रेंड, न्यू वीडियो आप लोग को स्वागत है। आज हम बात करेंगे कैसे आप लोग अपने नेम का वीडियो रिंगटोन बना सकते हैं। बहुत ही आसानी तरीके से आप लोग बताएंगे कैसे आप लोग अपने नाम का रिंगटोन बना सकते हैं, वो भी वीडियो में, वो भी बिल्कुल भी आसानी से। उसको आप लोग को यूट्यूब पर भी अपलोड कर सकते हैं और लोगों को दिखा कर भी चौंका सकते हैं। कोई भी कॉपीराइट का स्ट्राइक नहीं आएगा। आज और बता बिल्कुल भी छोटी सी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो को बताएं कैसे आप लोगों को अपने नाम का वीडियो रिंगटोन बनाना है और अपने स्टेटस वीडियो में फेसबुक के स्टेटस या व्हाट्सएप के आप लोग को लगा कर लोगों को चौंका सकते हैं। कोई भी नाम का अपने माता पिता या बच्चे का चुनमुन का रिंगटोन आप लोग अपना वीडियो में बना सकते हैं। चलिए मैं मोबाइल स्क्रीन पर चलते बताते कैसे आप लोग उसको बनाना है। चलिए मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं। हाल अपन देख सकते हैं मोबाइल स्क्रीन पर हम आ चुके हैं। कैसे आप लोग को उसको नेम का रिंगटोन वीडियो रिंगटोन बनाना है वो आप लोग को हम सिखाएंगे बिल्कुल इजी तरीके से। कोई भी आप लोग को वीडियो को ले लेना है। जैसे हम चलिए आपको ऐप की ओर चलते हैं। जैसे आप लोग कोई भी इसको यूट्यूब का एप्लीकेशन को ओपन कर देना। इस यूट्यूब का एप्लीकेशन जो ओपन करने तो कुछ इस तरह का आप लोग को इंटरफेस देने को मिलता है। उसको सर्च में क्लिक करना है, उस पर यहाँ पे लिखना है रिंगटोन। जैसे ही रिंगटोन लिखेंगे उसके बाद सर्च कर लें। जैसे सर्च करें कुछ नीचे आएंगे और यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी यहाँ पे जो जैसा रिंगटोन यहाँ है 226 पे क्लिक कर दे। जैसे क्लिक करें देख सकते हैं बहुत सारा यहाँ पर रिंगटोन आप लोग को कोई जो भी अच्छा लगे उसको आप लोग डाउनलोड कर लें। जैसे हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं, सिर्फ क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कोई भी ब्राउजर कोई भी एप्लीकेशन से उसको डाउनलोड उस वीडियो को डाउनलोड कर लें। जैसे आप डाउनलोड कर लेंगे उसके बाद आप लोग को हम दिखा रहे हैं। वीडियो डाउनलोड हो जाने के बाद उसको आप लोगों को काइंड मास्टर काइंड मास्टर उसको आप लोग को ओपन कर लें। सभी को काइंड मास्टर एप्लीकेशन नहीं है तो आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में काइंड मास्टर का ऐप का लिंक मिल जाएगा, उससे वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो डाउनलोड करना उसके बाद काइंड मास्टर को ओपन कर लें। जैसे ओपन करने के उसके बाद यहाँ पर 3 डेसी आप लोग को दिखने को मिल जाए। 60.9 डेसी आप लोग क्लिक कर दें। जैसे क्लिक करें कुछ इस तरह का इंटरफेस देने को मिल जाएगा। उसके बाद आप लोग उस वीडियो को ले लेना जिस वीडियो को आप लोग डाउनलोड कराए हैं, चाहे आपको जो भी किया है। इस पर क्लिक करना है, मीडिया पर डाउनलोड आ जाएंगे और उस पर इसको ले लेना है, उस पर ओके कर देना। जैसे ओके करेंगे देख सकते हैं वीडियो यहाँ पे आ गया है। देख सकते हैं वीडियो यहाँ पे आ गया। इस वीडियो को आप लोग को इस आवाज को इसको वॉल्यूम को कम कर देना नहीं बंद कर देना। जैसे वॉल्यूम को बंद करते हैं। जैसे पिछली वीडियो में बताया कि इसको नेम रिंगटोन डाउनलोड करना है। उसी नेम रिंगटोन को आप लोग वीडियो में रिंगटोन बना सकते हैं और आप लोगों को फेसबुक या व्हाट्सएप पर स्टेटस लगा सकते हैं और लोगों को चौंका सकते हैं। जिस उस जो म्यूजिक को आप लोग डाउनलोड किए हैं उस नेम रिंगटोन उसको आप लोग को ओपन कर लें। जैसे ओपन करने के जो यहाँ ऑडियो पर क्लिक करेंगे उस जो डाउनलोड किया है अपने नाम का उसको आप लोग को ले लेना। जैसे हम लेकर आप लोग को हम दिखा रहे हैं। जैसे आप लोग देख सकते हैं हमारा रिंगटोन है, इसको आप लोग को जो भी रिंगटोन लाना चाहते हैं, जो स्पीकर का आप लोग रिंगटोन लाना उसको आप लोग को क्लिक कर दे। जैसे क्लिक करेंगे और उसको लेने के लिए प्लस आइकन पर क्लिक कर दे। जैसे प्लस आइकन पर क्लिक करें देख सकते हैं यहाँ वीडियो बंद कर रेडियो उसको आप लोग को ओपन कर देना। यहाँ पे आप लोग को सुन सकते हैं, जिसलिए आप लोग सुना कर आप लोग को हम दिखा देते हैं। वाजिद अली खान आपका फोन आया है। वाजिद अली खान आपका फोन आया है। वाजिद अली खान आपका फोन आया है। जैसे आप लोग ऐसा ही सुनने को मिलेगा। उसके बाद आप लोग को इसको जितना भी बड़ा है वीडियो को उसको कट कर देना है और उसको यहाँ पे सीरियल पर क्लिक करेंगे और टाइम टू राइट प्ले पर क्लिक कर दे। उसको आप लोग को कर जाएगा। उसको डाउनलोड करने के इस पर क्लिक करेंगे इसको और उसको यहाँ पे ले लेना इसको। उसके बाद शेयर पर क्लिक करेंगे और जितना भी एमएच का वैसे डाउनलोड करना चाहते हैं 720 180 या 540 जो भी आप लोग एक्सपोर्ट पर क्लिक करेंगे और उसको डाउनलोड कर लेना है। ऐसे करके नाम का रिंगटोन बना सकते हैं और लोगों को चौंका सकते हैं। चलिए वीडियो लगा लाइक चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए धन्यवाद।